कल हुआ बारिश किसान मनाए खुशहाली। कल हुआ बारिश किसान मनाए खुशहाली। आज पड़ा सूखा तो हुआ उनका बुरा हाल। आप सब देख सकते हैं किस तरह से हुआ है सूखा। यह फसल आप देख रहे हैं धान का है। धान में एक बूंद भी पानी नहीं है। और ये जो 2 दिन में अगर बारिश नहीं हुआ तो इनका सिंचाई होना चाहिए। अगर सिंचाई नहीं हुआ तो धान एकदम सूख जाएगा। और धान क्या, ये गन्ने का फसल भी आप देख रहे होंगे, ये गन्ने का फसल भी सूखेगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा।